आपका इस वीडियो में स्वागत है। आज हम बात करेंगे ट्रेन की पटरियों के अगल बगल में पत्थर क्यों पड़े होते हैं। नंबर 1, यह जमीन को सख्त बनाते हैं जिससे कि पटरी के आसपास की जमीन ट्रेन का भाल संभाल सके और पटरी अपनी जगह से न खिसके। नंबर 2, पत्थर बारिश और बाढ़ के समय में पटरी को अपनी जगह से हिलने नहीं देते हैं और पानी को पटरियों पर रुकने नहीं देते हैं। नंबर 3, और साथ ही पत्थरों की वजह से पेड़ पौधे भी नहीं उग पाते हैं जिससे कि ट्रेन के संचालन में कोई बाधा उत्पन्न नहीं होती है और ट्रेन आराम से चली जाती है। नंबर 4, पटरियों के अगल बगल रखे पत्थर ट्रेन की कंपन को भी कम करते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में न्यू सेशन के साथ। वीडियो पसंद आए तो शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।